हल्क सुसु कर डाला। हल्क बाथरूम कैसे कर डाले हो? ओ कितना सारा। और ये स्पाइडरमैन भी। ओ और ये ड्राइवर भी। तीनों लोग सुसु क्यों कर डाले हो मेरे को बताओ। इसलिए सुसु कर डाले क्योंकि शेर हमारे सामने खड़ा है, तुम्हें दिखाई नहीं देता। अच्छा, शेर को देख करके सुसु कर डाले हो। अब सुसु मत करना, डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये नकली शेर है। देखो ये तुम्हें नहीं काटेगा। ये देखो ट्रॉली में इसको रख दिया ना। और ये टाइगर भी तुम्हें नहीं काटेगा, इसे भी ट्रॉली में रख दिया। देखो ये दोनों तुम्हें कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अब तुम इनसे ना डरना, अब सुसु मत करना, ठीक है? मैं अभी सुसु किया था, अब लेटरिन भी निकलने वाला था। ओहो हल्का, क्या मतलब तुम इतना सारा खतरनाक बॉडी बनाए हो, शेरों से डर जाते हो? इनसे मत डरा करो। अगर सही शेर आ जाएगा ना, फिर भी उनसे न डरना। तुम्हारा इतना खतरनाक बॉडी है, उनसे जीत जाओगे शेर से। नहीं, मुझे बहुत डर लगता है। ठीक है, अब लेटरिंग मत करना। चलो तुम तीनों लोग नहा आओ, जाओ। ओके। तो ड्राइवर, ट्रैक्टर में जाओगे नहाने? हाँ। ठीक है, ट्रैक्टर को ये ट्रॉली पहले फिट कर लो और इन शेर और चीता इन सभी को नहवा लाना, ठीक है? ओके। हम बाद में नहाने जाएंगे, सबसे पहले हमारे लिए बंटी ला दो। क्या चाहिए? बंटी। ठीक है, जाओ शेर लेके आओ। अरे ड्राइवर बैठो तब ना। बस रुक जाओ। यहीं से मिलेगा बंटी। जयदेव लोगों के पास बहुत सारा बंटी है और पीहू दीदी के पास। यार हमें 5 रुपए का बंटी दे दो। 5 रुपए का? कट हुआ है। ओ ये किस तरह का बंटी है यार? इसका कलर देखो, इसका कलर सबसे हटके है। चलो ये सबसे अलग है, देखो इसका रंग। इसको क्या बोलते हैं जयदेव? अभी आए? नीला। नीला। इसको मैं लूंगा। ये कितने रुपए का है एक ठो? ये पता है कितने रुपए का है? 100। इतना महंगा देते हो यार तुम। और इनको? हाँ, और 1 रुपए का है ये। हाँ, 1 रुपए का। 1 रुपए का इन। और ये पूरा पता है कितना का है? 500। 500 पूरा बंटी? हाँ। 1 2 3 4 5 6 7 ठो। हाँ। ये भी? हाँ। टोटल कितना हो गया? 200 का है। 200 का। 200 का? ये मतलब 2000 का। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ठो है यार। तो पैसा अभी चाहिए क्या आपको? बाद में ले लेना मेरे से पैसा, ठीक है? नहीं। अभी बाद में ले लेना जयदेव, ठीक है? ठीक, मैं अभी दे रहा हूँ पैसा। ठीक ठीक है। हेलो ड्राइवर, तुम बंटी को जाओ हल्क को दे देना, तो स्पाइडरमैन के साथ खेलेगा और तुम पैसा लेके जल्दी से आ जाना, ठीक है? 2000 रुपए। ओके। बस पहुंच गया।
हल्क तुम्हारा सामान आ गया है, तुम लोग खेलो। किस तरह खेलना होता है हमें भी सिखा दो। ओके। लो हल्क, चलो अब चलो खेलो। किस तरह खेलते हो? इस तरह खेलना है जैसे ये बंटी हो गया, इसको हमको निशाना लगा के मारना है। देखना कैसे निशाना लगाना। ओके। अच्छा निशाना लगाना है, लगाओ तो। 1 2। ओ नो, उसको बच गया। तुम्हारा निशाना खराब है यार। चलो फिर से मारो तो। बेचारा को लग गया, नहीं बजा। फिर से मारो, फिर नहीं बजा, फिर उसको बच गया। बताओ, वो फिर से पलट गया। देखो किस तरह सोया। ये खतरनाक निशाना लगा है। ये खेल बेकार है, मेरे को पसंद नहीं आया। इसको बंद करो, कोई और अच्छा से खेल खेलो। फालतू में पैसा खर्च। जाओ जयदेव का पैसा दे के आओ ड्राइवर। ओके ओके।